यह कहानी एक मुर्गी और एक प्यारे पप्पी की है जो एक छोटे से आंगन में रहते हैं। एक दिन मुर्गी ने पप्पी को अपने पास बुलाया और उसे अपने अंडों के बारे में बताया जो जल्द ही आने वाले थे। पप्पी ने मुर्गी से पूछा कि क्या वह अंडों के साथ खेल सकता है, जिससे मुर्गी हंसने लगी और कहा कि उसे धैर्य रखना होगा। कुछ दिनों बाद मुर्गी के अंडे फूटने लगे और पप्पी ने छोटे चूजों को देखकर खुशी से उछलना शुरू कर दिया।